छातू हेलो छातू दोस्तों, आप लोग देखिए ये जीव, ये पंछी आज ही इसका जन्म भी हुआ और गिरा हुआ था, लेकिन मेरी मम्मी इसको उठा के लाई और अब खाना वाना पानी सब दे के इसको अभी बचा रहे हैं, क्योंकि जीव का रक्षा करना चाहिए। चलिए दिखाते हैं, देखिए बहुत ही प्यारा सा पंछी है।